मेरा नाम हिमेश है। मैं कक्षा 8 में पढ़ता हूँ। मेरे विद्यालय का नाम राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय 20 PS है। मैंने चिड़िया के लिए घोंसला बनाया है और नए मकान बनने के कारण चिड़िया अपने बच्चों की सुरक्षित जगह नहीं बना सकती है, इसलिए मैंने चिड़िया के लिए घोंसला बनाया है। धन्यवाद। मेरा नाम जारिफ है। मैं कक्षा 8 में पढ़ता हूँ। मेरे विद्यालय का नाम राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय 20 PS है। आजकल पक्के मकान बनने के कारण चिड़िया अपने बच्चों को सुरक्षित नहीं रख पाती, इसलिए मैंने चिड़िया के बच्चों के लिए घोंसला बनाया है। धन्यवाद। मेरा नाम मानवी है। मेरा नाम मानवी है। मैं कक्षा 8 में पढ़ती हूँ। मेरे विद्यालय का नाम राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय 20 PS है। आजकल पक्के मकान होने के कारण चिड़िया अपने घोंसले को सुरक्षित नहीं रख पाती, इसलिए मैंने आज चिड़िया के लिए घोंसला बनाया है। धन्यवाद। मेरा नाम काजल है। मैं कक्षा 8 में पढ़ती हूँ। मेरे विद्यालय का नाम राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय 20 PS है। आजकल पक्के मकान होने के कारण चिड़िया अपने अंडों को सुरक्षित नहीं रख पाती, इसलिए मैंने उसके अंडों को सुरक्षित रखने के लिए घोंसला बनाया है। धन्यवाद। मेरा नाम सोनी है। मैं कक्षा 3 में पढ़ती हूँ। मेरे विद्यालय का नाम पक्के मकान होने के कारण चिड़िया अपने बच्चों को नहीं रख पाती है, तब मैंने चिड़िया के लिए घोंसला बनाया है।